हेलो दोस्तों, तो आज मैं मकबैंग में फ़र्स्ट टाइम चीज़ी नूडल्स प्लस उसके साथ में चीज़ी मैगी खाने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैंने खाया था दोस्तों ये चीज़ी कोरियन नूडल्स। तो इसमें मैंने एक्स्ट्रा से 2 स्लाइस चीज़ भी मिलाया था दोस्तों, और कोरियन नूडल्स थे स्पाइसी वाले। बहुत ही टेस्टी लग रहा था दोस्तों, अच्छा लग रहा था। मुझे ज़्यादा चीज़ पसंद नहीं है, बट मुझे टेस्ट इसका अच्छा लगा। उसके बाद मैगी के साथ भी मैंने वही चीज़ स्लाइस खाए थे दोस्तों, बट मुझे मैगी के साथ इतना जमा नहीं। उसके बाद खाया दोस्तों सेव खमनी। तो रिलेटेड वीडियो लिंक पे क्लिक कीजिए, वहाँ पे आपको इसका फुल मकबैंग वीडियो मिल जाएगा।